दिल्ली से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। घटना इतनी संगीन है कि आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आपको बता दें कि दिल्ली के मेहरौली में सैदुल्ला जाब इलाके में एक युवक का शव उसी के दोस्त के घर से फ्रिज से बरामद किया गया है। इतना ही नहीं, शव के कई टुकड़े कर उसको फ्रिज में रखा था, जिसे पुलिस ने बरामद कर लिया है। जानकारी के मुताबिक मृतक का नाम विपिन जोशी है। विपिन 10 अक्टूबर से लापता था। 12 अक्टूबर को उसके लापता होने की रिपोर्ट दर्ज कराई गई। उत्तराखंड का रहने वाला विपिन जोशी फियो नाम के एक रेस्टोरेंट में वेटर का काम करता था। विपिन के परिवार को शक है कि बादल मंडल ने ही उसकी हत्या की है। आपको बता दें, इस मामले में पुलिस को जैसे ही शव के बारे में पता चला तो वह मौके पर पहुंची, जहां बाहर से घर में ताला लगा हुआ था। ताला तोड़कर जब पुलिस कमरे में दाखिल हुई तो उसे फ्रिज में 3 टुकड़ों में रखा विपिन का शव बरामद हुआ। घर से इतनी बदबू आ रही थी कि वहां खड़ा होना भी पुलिस के लिए मुश्किल साबित हुआ। कमरे से धारदार हथियार भी मिला, जिससे शव को काटे जाने का शक है। शराब की कुछ बोतलें भी कमरे से बरामद हुई हैं। पुलिस ने शुरुआती जांच में विपिन के दोस्त बादल मंडल पर हत्या का शक जताया है। हत्या के बाद से ही बादल मंडल फरार बताया जा रहा है। पुलिस उसकी तलाश में जुटी है। SPN 9 न्यूज रूम की रिपोर्ट।